गाइस आज गए थे भाई हम रिवर फिशिंग के लिए और रिवर फिशिंग में हमें बहुत ही ज्यादा यूनिक फिश मिली जो कि देख सकते हो भाई। ये है गाइस ग्लास फिश जो कि रिवर में पाई जाती है। ये देखो भाई हमने कितने पहले ही गो में हमने इतने सारे ग्लास फिश पकड़ लिए, उसमें से कुछ डैमेज भी थे यार। ये देखो ये रिवर स्ट्रिपेड बार भी मिली हमें। उसके बाद गाइस हमने सेकंड ट्राई किया। सेकंड ट्राई में बहुत सारी ग्लास फिश हमने पकड़ ली, ये देख सकते हो भाई। उसके बाद गाइस हमने चुन चुन के सारी ग्लास फिश इस टैंक में शिफ्ट कर दी और यहाँ पे जितने भी क्रैब हमने पकड़े थे सारे क्रैब को हमने रिलीज कर दिया क्योंकि ये ग्लास फिश के ऊपर बहुत ज्यादा अटैक कर रहे थे। ये देख सकते हो भाई फाइनल लुक हमारे टैंक का, जो कि पूरा टैंक भाई हमारा भरा हुआ है भाई ग्लास फिश। उसके बाद गाइस हमने पानी में बहुत ज्यादा एंजॉय किया।